अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं मोहम्मद फ़रीद, न्यू रावी डेयरी एंड कैटल फार्म से। आज मैं आया था फार्म पे। धूप शूप काफ़ी अच्छी लग रही है, जानवर भी काफ़ी माशाल्लाह से हैप्पी हैं। अब इनको दोपहर के टाइम में चारा वगैरह डाला जा रहा है। ठीक है, ये शाइन माशाल्लाह चेक कर सकते हैं आप इनके ऊपर। ये जो हमने वो तेल दिया था तिलों का, उसी की वजह से अब धूप वगैरह जैसे जैसे लगेंगी ये बेहतर होंगे इंशाल्लाह। सब जानवर आपको माशाल्लाह से नज़र आ रहे होंगे चमकदार, अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारी बड़ी गाय है, इसकी अभी तैयारी चल रही है इंशाल्लाह। 1 माह से थोड़े से दिन ऊपर हैं इसके अभी रहते। और आपको फार्म का भी दिखाते हैं अंदर से। ये जो है जगह आपको नज़र आ रही होगी, ये पानी के लिए बना रहे हैं खुरली। इधर कंक्रीट वगैरह डाल दिया, इसके ऊपर अभी बारीक दाना जो है वो चिप्स का डालेंगे। खुरली हमारी कंप्लीट होगी आज। ये ऊपर इसको जो था गुलाई भी हो गई है इसकी आज, अल्हम्दुलिल्लाह। खुरली कंप्लीट हो गई है। तकरीबन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, तकरीबन जो है 15 जानवरों के लिए इधर जगह है। मुनासिब वक्फ़ा है, इतना आपको नज़र आ रहा होगा वीडियो में। ये भी इधर भी तकरीबन हमारे अभी इस वक्त 10 से 12 जानवर जो हैं हम इधर आसानी से बड़े वाले बांध रहे हैं। ये इनका शाम के लिए चारा डाल के खुरली में रख दिया, काट के इसको मिक्स करके इसमें वंडा वगैरह मिक्स करके डाल दिया जाएगा। ये भी बनाई है खुरली के। अभी गाय वगैरह जो हैं वो एक साइड पे हम कर देंगे और बछड़े जो हैं वो एक साइड पे कर देंगे। इधर ये एरिया जो है हमारा ये बाहर वाला, ठीक है। अभी इधर हमने कंस्ट्रक्शन की नहीं है, इंशाल्लाह करते हैं, क्योंकि फ़र्श का भी करना है। सर्दी की वजह से हमने डिले किया हुआ था, अभी मौसम बेहतर हो गया है तो इंशाल्लाह इसका जो है फ़र्श का भी करते हैं। ये कमरा है, पहले इस कमरे का करेंगे। कमरे में फ़र्श वगैरह लगा के, दरवाज़ा वगैरह लगा के इसको, और उसके बाद जो है अंदर का फ़र्श का भी इंशाल्लाह साथ हो जाएगा। ये पानी वाली खुली भी 1 आध दिन लग जाएगा इसमें भी कंप्लीट होने में। इसकी आज बेस रेडी हुई है, बाकी इंशाल्लाह साथ ही इसकी दीवारें उठा के तो उसको प्लस्तर वगैरह करके कंप्लीट कर दिया जाएगा। वो भी इंशाल्लाह जैसे कंप्लीट होगी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। ये इस वक्त फार्म का व्यू है। ये हमारा छोटी बछड़ी है जी, जो गाय हमने ली थी उसकी। इसको साथ काफ स्टार्टर शुरू करवाया है कल से, और दूध इसको 2 टाइम पिला रहे हैं, 1 थन। चलें जी, इंशाल्लाह ये वीडियो इधर हम एंड करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।